टोयोटा लैंड क्रूज़र 2009। ये गाड़ी में बिल्कुल इग्निशन स्विच ऑन नहीं होता है। ये इसका स्मार्ट की है, इसका इग्निशन स्विच ऑन नहीं हो रहा है। तो अभी इसका सबसे पहले बैटरी चेक करते हैं कि बैटरी के वोल्टेज कितने हैं। उसके बाद चाबी को चेक करते हैं। उसके बाद इस लैंड क्रूज़र में जो कॉमन फेलियर आता है, ये बैटरी बिल्कुल सही है 12.67। तो अभी चाबी को चेक करते हैं कि चाबी सही है, रिमोट काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो रिमोट भी सही है। तो इसमें जो कॉमन फेलियर आता है साइड वायरिंग का, उसमें पानी आता है, उसको सबसे पहले साफ़ करते हैं, बाकी आगे से प्रोसेस करते हैं, डायग्नोस करते हैं। तो सबसे पहले हमने खोला ये साइड कनेक्टर, ये रास्टी होता है, इसमें पानी जाता है। तो सबसे पहले इसको साफ़ करेंगे, बाद में अगर स्टार्ट नहीं होता है तो इसको पूरा डायग्नोस करते हैं। तो हमने साफ़ किया और वापस लगाया है। अभी देखते हैं, अब इग्निशन स्विच ऑन हो गया। तो ज़्यादातर इस लैंड क्रूज़र में ये कॉमन फेलियर आता है। आपने सबसे पहले इसी को, कोई भी गाड़ी का अंदर मसला है, विंडो मोटर का है, जो भी है, सबसे पहले आपने इस कनेक्टर को साफ़ करना है, क्योंकि ये साफ इसमें कनेक्शन आते हैं सब चीज़ का, यहाँ पे जो कनेक्टर आते हैं। तो अगर विंडो मोटर काम नहीं कर रहा है, क्यों ये पूरा डाटा लाइन है, ये पानी यहाँ से जाता है। ये ज़्यादातर ये गाड़ियों में, ये टोयोटा लैंड क्रूज़र 2008, 9, 10, 11, 12 ये पूरा ये मॉडल में ये मसला